नमस्कार दोस्तों। तो आपका फिर से एक नया वीडियो में स्वागत है और आप देख रहे हो आदिवासी फार्मिंग। तो दिन भर काम करने के बाद आज शाम को भी काम मिला है। खेत लेवल करना है तो ऊपर से मिट्टी उठा रहे हैं और इस साइड में मिट्टी रख रहे हैं। तो लाइटिंग प्रॉब्लम है तो दिखाई नहीं दे रहा है, फ्लैश लाइट यूज़ करेंगे तो दिखाई देगा। तो आज 2 ट्रैक्टर चल रहे हैं। एक तो जॉन डियर चल रहा है 50-50D और साथ में इधर स्वराज शेर चीता ही कह दे। तो अभी टाइम हो रहा है 11 बजने वाले हैं, 10 मिनट बाकी है और अभी तक 10 ट्रिप लग चुके हैं क्योंकि 9:30 बजे के लगभग काम स्टार्ट हुआ। तो मैं हल्का हल्का दिखाने की कोशिश करता हूँ आपको। ये देखो इस साइड हाइट है और इधर नीचे है, तो इसी को प्लेन करना है और लगता है काम करीब 50-60 ट्रिप का मिल जाएगा। तो लगभग 2-3 बजे तक काम चलेगा आज का। तो चलो देख लो। और मिट्टी एकदम फुल भरा जा रहा है, एकदम जिसको बोलते हैं गले तक। तो भी यहाँ से खुदाई स्टार्ट हुआ है और इधर यहाँ तक गया है। तो करीब 20 ट्रॉली के लगभग मिट्टी गया है अभी तक। और देख लो इतना मिट्टी लोड हो रहा है, इतना। तो लेके चलते हैं। तो यही कहते हैं, इसी खेत को भरना है और एक लेवल में बड़ा खेत बनाना है, हाँ, जिसमें कि धान लगाने के लिए काम में आ जाए। Wow. बहुत
हट।